Since most of the cast and crew of Jai Hind are cricket fanatics, there are some ridiculous rumours floating around. Like some of our crew members tried to get themselves auctioned off in the IPL but came running back to the show after what happened to Dada. Jijas, we want to clarify that none of us, not one of us, was available for sale at any auction recently or ever. I know some funny guy recently said, if you are good at something, never do it for free. But that does not mean hum apni nilami karne ke liye khade ho jayenge, bhai. Jai Hind is free, but that does not mean we are cheap. Jai Hind. Hello and welcome to Jai Hind. And here is the what the f*** moment of the year right at the start of January 2011. No TV day. Hindustan Times ka naya campaign. Jahan वो मुंबई को प्रमोट करने के लिए लोगों से 29 जनवरी को दिन भर टीवी ना देखने के लिए कह रहे हैं और इनकी टैगलाइन है वी कीप मुंबई फर्स्ट. मुझे नहीं पता चल रहा है कि टीवी ना देखने से मुंबई को क्या फायदा होगा, लेकिन मुझे ये पता है नेक्स्ट डे के हिंदुस्तान टाइम्स की मेजर हेडलाइंस क्या होगी. मुंबई कर आ गए रास्ते पर. मुंबई की अफरा तफरी में 16,025 लोगों की मौत. एक दिन में मुंबई का पोल्यूशन लेवल बढ़ गया 100 गुना. मुंबई का हुआ चक्का जाम, रिक्शास का 3 दिन लंबा ट्रैफिक. रोड रेज में 350 लोगों की मौत और 4,000 हुए घायल. 900 लोगों को आया हार्ट अटैक, ट्रैफिक की वजह से वक्त पर हॉस्पिटल ना पहुंच पाए और रास्ते पर ही हुआ उनका अंतिम संस्कार. मुंबई की भीड़ में 326 बच्चे लापता. ऐसे क्या देख रहे हो? अरे टीवी के बिना ये सब होना बिल्कुल लाजमी है, मुमकिन है. बिना टीवी के कोई घर में रह कैसे सकता है? आफ्टर ऑल टीवी ही है जिसमें माँ एक्सचेंज जैसे ज्ञानवर्धक और साथिया जैसे मनोरंजक प्रोग्राम्स आते हैं. एक पूरा दिन ज्ञान और मनोरंजन से वंचित रहकर मुंबई के लोग पागल हो जाएंगे, भगदड़ मच जाएगी. और अब मुझे ये पता चल गया है हिंदुस्तान टाइम्स वालों ने नो टीवी डे कैंपेन क्यों इनिशिएट किया. सो दे कैन हैव सम फ्रेश न्यूज, ऐसी न्यूज जो लोग टीवी पर नहीं देख चुके. यस, टीवी न्यूज चैनल वालों ने न्यूज़पेपर को बासी बना दिया. हर न्यूज़पेपर में 12 घंटे पुराने न्यूज होते हैं. एंड दैट्स द रीजन दे डोंट वांट अस टू वॉच टीवी. सो फॉर वन डे दे विल ऑफर समथिंग विच वी डोंट नो. ट्रस्ट मी, इट्स टाइम फॉर ऑल द न्यूज़पेपर्स, नॉट जस्ट हिंदुस्तान टाइम्स, टू अपग्रेड देयर स्किल. 2011 का एक महीना चला गया और अभी भी न्यूज़पेपर में रोज एक आर्टिकल होता है where they tell us about upcoming films of 2011. And there is one segment which says what all we should expect from technology, upgraded version of tablets and Android OS. That's it. In sports, unsold players list and all the strong points about Indian ODI team and their strong chances to win the World Cup with expert views and comments from Kapil Dev or some team member of 83 World Cup or any damn idiot who happened to be in London during that time in June 1983. And for this, they want us to give up TV. Actually, they're right. Any damn guy who was in London in June 1983 can be more entertaining than the cast of Sathiya on TV. And I'm sure his opinions will be worth more than Pooja Bedi in my exchange. Maa, mujhe exchange kar de. Mars, Venus, Andromeda, mein kahin bhi jaane ko tayyar hoon. This f***ing world is seriously becoming a planet of the apes. Aage hai aur bhi what the f*** inducing events. दिल्ली के पुलिस कमिश्नर का 5-point एजेंडा टू मेक दिल्ली लेस डेंजरस एंड लीथल और हमारा नया सेगमेंट जय हिंद फिल्म प्रोमोस राइट आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक. टिल देन गाइस. मनाने अमिताभ बच्चन गए थे गोवा और वहां बेनोलिम बीच पर बिग बी सिर्फ शर्ट और अंडरवेयर में घूम रहे थे. यकीन नहीं होता है तो ये देखिए.
और हमारी प्रेसिडेंट भी न्यू ईयर मनाने गोवा में थी, ये देखिए। Thank God she was not wearing what Big B was wearing. Though I am sure she has better legs than Big B. Anyway, the real coincidence is this. Jain ke producer aur director bhi gaye the New Year manane Goa. In fact, wo bhi Benolim Beach par hi gaye the. The point is, just how cheap are these celebs? Are ye celebrity, they go to the same beach where a bankrupt internet producer is trying to hide from the world, yaar. Big B तो अभिषेक के कारण ऐसे हो गए हैं, पर आप, I mean, first lady, गोवा, अरे गोवा क्यों? प्रतिपति कहाँ है? ताइवान तो जाना चाहिए था ना? हाँ, exactly, ताइवान, प्रतिभा ताइवान। Now it's time for Now Bharat Times news or jokes, whatever you want to call. भैया पहले वो स्टैट्यूटरी वार्निंग होती है, वैसे ये सारे हेडलाइन नवभारत टाइम्स के फ्रंट पेज पर आ चुके हैं। सिडनी में एक 17 साल के लड़के के साथ 10 औरतों ने किया सामूहिक बलात्कार। और ये न्यूज जब मैंने केदार को सुनाई तो उसने कहा मुझे भी सिडनी जाना। पीछे पीछे से और एक छोटी आवाज आई, वो जॉय की थी। ट्रस्ट में ये सुनकर कितना अच्छा लगता है ना कि पिछली बार भी मैंने आपको ऐसे ही एक न्यूज के बारे में बताया था। जिम्बाब्वे के मर्दों ने पुलिस में कंप्लेंट दी है कि वहां की कुछ महिलाएं रेगुलरली उन्हें किडनैप करके उन्हें उनका बेरहमी से गैंग रेप कर रही है। मतलब सुनिए, जिम्बाब्वे से लेकर ऑस्ट्रेलिया तक मेन आर रियली मेकिंग सम प्रोग्रेस गाइस। फॉर सम स्ट्रेंज रीजन मेन आर गेटिंग गैंग रेप इन द सदर्न हेमिस्फीयर। Look what you have done, Mr. Shane Warne. ये क्या है? I mean, किसी ना किसी दिन तो औरतों ने बदला लेना ही था यार। दिल्ली में 40 साल की एक महिला ने अपने 28 साल के लिव इन पार्टनर की स्टंप से पीट पीट कर हत्या की। जाने। और ये औरत तब पकड़ी गई जब पुलिस ने घर बैठे स्टंप कैमरा से मर्डर सीन टाटा स्काई एक्टिव स्पोर्ट्स में देखा। Just kidding. But really, what the f***? यार स्टंप से पीट कर मारा क्यों? वर्ल्ड कप आ रहा है इसीलिए? मतलब क्या क्रिकेट टीम चाहिए था मर्डर के लिए? स्टूपिड चली गई। एनीवे, असली वजह ये थी कि इस लेडी ने लिव इन रिलेशन में होने के बावजूद किसी और मर्द के साथ अफेयर किया, और जब लिव इन बॉयफ्रेंड ने हल्ला मचाया तो इस खूंखार लेडी ने उसे स्टंप से पीट पीट कर मार डाला। बेसिकली शी वेंट आउट ऑफ द क्रीज एंड ही गॉट स्टंप। हरियाणा में परदादा बनने की उम्र में 94 साल के रामजीत बने बाप। रामजीत की बीवी ने अपने 22वें बच्चे को जन्म दिया जिसका नाम रखा गया करमजीत। मुझे लगता है रामजीत को थोड़ा और एहसानमंद होना चाहिए था, बेटे का नाम रखना चाहिए था शिलाजीत। आई मीन, जो खाके पैदा हुआ है वही नाम दो यार बच्चे को। इंडिया नेपाल बॉर्डर पर 100 साल से बिना कुछ खाए जिंदा है 205 साल के एक बाबा। ये देखिए। Sorry, I don't blame Navarat Times for not showing your photo. 100 साल अगर कुछ खाएंगे नहीं तो दिखाई कैसे देंगे? हेडलाइन वापस देखिए। इंडिया नेपाल बॉर्डर पर 100 साल से बिना कुछ खाए जिंदा है 205 साल के बाबा। नो, द बिगर क्वेश्चन इज पिछले 105 साल में ऐसा क्या खाया था बाबा ने जो अब तक जिंदा ही है।
का गांगुली के चाहने वालों ने शाहरुख खान के पुतले जलाए, और जब एसआरके को पता चला तो उन्हें बहुत बुरा लगा। लोगों ने रब्दे बना दी, जोड़ी का फोटो लगाया पुतला पर और उसे जलाया। रावण का लगा दे तो थोड़ी प्रमोशन भी हो जाती है। डोंट वरी एसआरके, इस साल जब केकेआर फिर से कुत्ते की तरह हारेगी तो हम रावण वाला पुतला भी जलाएंगे। चल मेरे हिसाब से शाहरुख ने गांगुली को केकेआर की टीम में ना लेकर बहुत बड़ी गलती की है ठाकुर। जब तक गांगुली थे सर के कह तो सकते थे कि गांगुली की वजह से हार रहे हैं, अब तो पूरा का पूरा जिम्मा उन्हें अपने सर पर लेना पड़ेगा रे। बट आईपीएल ऑक्शंस आर डेफिनेटली लेस प्रेडिक्टेबल देन आईपीएल मैचेस। आफ्टर द सक्सेस ऑफ आईपीएल प्लेयर्स ऑक्शंस, डोंट बी सरप्राइज्ड इफ बॉलीवुड प्रोड्यूसर्स आल्सो कम अप विद बॉलीवुड एक्टर्स ऑक्शंस। यू नो जस्ट थिंक ऑफ दिस, एवरीथिंग फॉल्स इन प्लेस। मेजर 8 बॉलीवुड प्रोडक्शन हाउसेज हैं, और इन 8 प्रोडक्शन हाउस की एक कॉन्ट्रैक्ट एक्टर की लिस्ट होगी, जैसे कि यशराज फिल्म्स, जिनके कॉन्ट्रैक्टेड लिस्ट ऑफ एक्टर्स में होंगी रानी मुखर्जी एंड उदय चोपड़ा। राजश्री प्रोडक्शंस वालों की लिस्ट में होंगे आलोक नाथ और रीमा लागू। महेश भट्ट की लिस्ट में होंगे इमरान हाशमी और अवतार गिल। करण जौहर के धर्मा प्रोडक्शंस की लिस्ट में होंगे शाहरुख और फरीदा जलाल। फराह खान और साजिद खान प्रोडक्शंस की लिस्ट में होंगे रितेश देशमुख और शिरीष कुंदन। यस, फराह खान हस्बैंड इज एन एक्टर ऑल्सो। तीसमार खान ने 7 बार एंट्री मारी उन्होंने, अदरवाइज भी डायरेक्टर होने की एक्टिंग ही करते हैं वो। आमिर खान प्रोडक्शंस की लिस्ट में होंगे आमिर खान एंड आमिर खान। फरहान अख्तर की कंपनी एक्सेल एंटरटेनमेंट की रिटेन्ड एक्टर्स की फहरिस्त में फरहान अख्तर और शबाना आजमी। राम गोपाल वर्मा प्रोडक्शंस की एक्टर्स लिस्ट में होंगे कलवा, बिल्लू, उड़ी, अप्पा। लिस्ट बहुत लंबी है, जिसमें वो फेमस एक्टर्स के नाम हैं जिन्हें आप घंटा बहन पहचानते ही नहीं हो, इंक्लूडिंग निशा कोठारी। तो ये है कुछ 8 प्रोडक्शन हाउसेस। अच्छा, आगे है दिल्ली कमिश्नर मिस्टर बीके गुप्ता से बातचीत और पब्लिक व्यू ऑन फिल्म अवार्ड फंक्शंस। बट राइट आफ्टर दिस, मैं बहुत बोलिए, अगर पानी पी लेता तब तक बजा। बैंगलोर के भद्रपुर गांव में चलता फिरता हाईकोर्ट है, चलता फिरता जापान है, सोया हुआ कोलकाता है। क्या हुआ, चौंक गया? अरे, इस गांव की प्रथा है कि अपने आसपास की रोजमर्रा जिंदगी की चीजें, घटनाएं और जगहों पर अपने बच्चों का नाम रख देते हैं। जी, अगर किसी बच्चे का जन्म कोलकाता जाते हुए हुआ तो उस बच्चे का नाम कोलकाता होता है। Isn't it freaky? I mean, even if mother is pregnant and agal bagal mein there is some cow who's shitting, will they call their child bullshit? I have a friend whose name is Agman. Agman means enter. और मुझे यकीन है उसका जन्म भी शायद भद्रपुर में हुआ होगा। हाँ, while he was coming out, he was named Agman. अच्छा, दिल्ली के पुलिस कमिश्नर बीके गुप्ता साहब ने दिल्ली की जनता को सेफ स्टेट की फीलिंग देने के लिए बेटर पुलिसिंग का 5 पॉइंट का एजेंडा बनाया है, जो हम जानेंगे स्ट्रेट फ्रॉम हु एल्स। प्लीज वेलकम दिल्ली पुलिस कमिश्नर बीके गुप्ता। आइए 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 गुप्ता साहब, आइए। क्या क्या बेटर पुलिसिंग का एजेंडा? अरे वाह, बेटर पुलिसिंग का एजेंडा आपने बनाया और पान की पीक यहीं थूक दिया। बाप रे, बेटर पुलिसिंग का एजेंडा बनाया, बेटर पान पिकिंग का एजेंडा ना बनाया मैंने। कल जल्दी शुरू कर अपनी पूछताछ। हाँ, तो बताइए हमारे दर्शकों को कि 5 पॉइंट बेटर पुलिसिंग एजेंडा जिससे दिल्ली की जनता सेफ और महफूज महसूस करे, क्या है? सबसे पहला एजेंडा ये है जी, स्ट्रीट क्राइम पर लगाम। अच्छा, मतलब स्ट्रीट क्राइम को रोकने के लिए दिल्ली पुलिस क्या करेगी? दिल्ली की पुलिस स्ट्रीट पर क्राइम कम करेगी। अब मतलब अब दिल्ली
के जो हवलदार हैं या सूबेदार हैं वो लड़कियां नहीं छेड़ेंगे, हफ्ता नहीं लेंगे, शराब पीकर जो है बिना वजह लोगों को मारेंगे, नहीं नहीं स्ट्रीट पे बिल्कुल ना करेंगे। लेकिन आपको लगता है कि दिल्ली पुलिस रास्तों पर क्राइम करने से अपने आप को रोक पाएगी? आई मीन सालों पुरानी आदत है, रातों रात तो नहीं छूटेगी ना? ना ना, रातों रात तो ना छूटेगी। हाँ, इसके लिए हमने उन्हें छूट दे रखी है। जो भी क्राइम करना है चार दीवारी के अंदर करो, है ना। छह महीने बाद कहेंगे कि हफ्ते में दो बार करो, फिर बाद में बोलेंगे कि महीने में एक बार करो, तो धीमे धीमे आदत लेवल पे आएगी। और फिर उसके बाद कहेंगे कि साल में सिर्फ एक दिन, है ना, क्राइम डे मनाओ, उसी दिन सारे क्राइम करो। आपका सेकंड पॉइंट क्या है? बुजुर्ग और महिलाओं की सुरक्षा। वो कैसे होगी सुरक्षा? भाई पुलिस बुजुर्ग और महिलाओं पर बिना वजह अत्याचार नहीं करेगी। तीसरा पॉइंट बोलिए। आतंकवाद विरोध उपाय। That's very important. आतंकवाद विरोध उपाय। Let's see how Delhi police can tackle them. हिंदी में बोल, समझा क्या? इंग्लिश मत फाड़ वरना कान के नीचे बताऊं कान का पर्दा फट लेगा अभी। आपको इंग्लिश समझ में नहीं आती? और तुझे क्यों बताऊं, मुझे इंग्लिश समझ में आती ना आती समझ में। और तू सुन, और ज्यादा जिज्जा बनने की कोशिश ना कर। आप आतंकवाद विरोध उपाय के बारे में कुछ बता रहे थे दर्शकों। दिल्ली पुलिस आतंकवादियों से हफ्ता ना लेगी, उन्हें सरकारी मशीन गन्स और सेंसिटिव इंफॉर्मेशन सप्लाई ना करेगी। आई मीन मैं ध्यान रखूंगा कि पुलिस में से कोई उन्हें हेल्प ना करे। मतलब अब तक दिल्ली पुलिस आतंकवादियों को हेल्प करती थी? और नहीं, मैंने ऐसा कब कहा कि हेल्प करती थी? अब तक एक भी सबूत नहीं मिला है अभी तक। पुलिस के मुंह में शब्द ठूसने की कोशिश मत कर, बरखा दित्तगिरी मत कर, समझा क्या? बिना सबूत के बात मत कर। हाँ, वैसे भी दिल्ली में सबूत का बहुत प्रॉब्लम है, इसलिए केस सालों तक चलता रहता है। अच्छा, फोर्थ पॉइंट बताइए। चौथा पॉइंट है जनहितकारी और जिम्मेदार पुलिसिंग। इसमें क्या होगा? इसमें यह है कि जनहित का काम जिम्मेदारी से करेंगे, मतलब वक्त पर FIR लिख लेंगे, वारदात होने के 2-3 घंटे बाद हम लोग मौके पे पहुंच जाएंगे, ठीक है, और फिर गलती से FIR में किसी और का नाम ना लिखेंगे और बिना ज्यादा घूस खाए और काम करेंगे हम लोग ईमानदारी से। पांचवा और आखिरी पॉइंट भी बता दीजिए। रोड सेफ्टी और ट्रैफिक मैनेजमेंट। और कोई भी पुलिस कर्मचारी परमिट लिमिट से 2 पैग ज्यादा शराब पीकर सरकारी गाड़ी ना चलाएगा। हर ट्रैफिक सिग्नल पर ठुल्ले खड़े होंगे। ठुल्ले खड़े होंगे मतलब? अरे दिल्ली में ट्रैफिक हवलदार को ठुल्ले ही बोलते हैं। जितने भी हवलदार हैं सब ठुल्ले के नाम से जाने जाते हैं भाई। और क्या है, ठुल्ले होंगे तो 12 घंटे के अंदर ट्रैफिक जाम भी क्लियर हो जाएगा। दिल्ली में 12 घंटे का ट्रैफिक जाम होता है? ओनली ऑन वर्किंग डेज, और वीकेंड में हमेशा नहीं होता है। साउंड्स ग्रेट सर। दिल्ली इज डेफिनेटली लेस डेंजरस जैसा आप सोच रहे हैं, वैसे ही दिल्ली के सारे ठुल्लों को भगवान सद्बुद्धि दे। थैंक यू वेरी मच फॉर कमिंग हियर सर। अरे थैंक यू की क्या बात है भाई, ये तुम्हारा फर्ज है भाई। हैं जी, और बाकी सब ठीक है? आपसे मिलकर अच्छा लगा। जय हिंद जय हिंद। और जय हिंद जय हिंद। और घर में सब ठीक है? सब ठीक है। अच्छा, जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद। और बाकी क्या हाल है भाई? ये जा क्यों नहीं रहा है? सुमित, चाय पानी के बिना नहीं जाने वाला है वो। ओह अच्छा अच्छा अच्छा। जय हिंद जय हिंद। ना ना रिश्वत नहीं चाहिए। ना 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 नहीं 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 रिश्वत नहीं चाहिए भाई। ना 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 रिश्वत नहीं चाहिए भाई। दिल्ली पुलिस सुधर रही है, रिश्वत ना चाहिए भाई। क्या थूकोगे नहीं ना कान में? तो पान खत्म हो गया भाई, सारी पीक अंदर ले लिया। एक बार जरा सविता भाभी से बात कर। हो गया। सविता बोल। आप सभी, अरे क्या, पुलिस कमिश्नर गुप्ता जी तुमसे कुछ बात करना चाहते हैं। ओ हाय सुमित, श्योर।
हेलो गुप्ता जी। घूम जाओ सविता, घूम जाओ, तुरंत घूम जाओ। थैंक यू सविता, गिरे हुए लोगों को धराशायी करना कोई तुमसे सीखे। आगे आगे है पब्लिक ओपिनियन ऑन ऑल द फिल्मी अवार्ड फंक्शंस इन आवर स्वीट डैक बट राइट आफ्टर दिस ब्रेक। ए भाई इनको लेकर पानी मारो मुंह पे। अवार्ड फंक्शन शुरू हो चुके हैं एंड सरप्राइजिंगली माय नेम इज खान हैज वन द अवार्ड फॉर द मोस्ट पॉपुलर फिल्म एंड सलमान खान इज सल्किंग। आई डोंट थिंक सलमान शुड बी सल्किंग। दबंग में मैं नहीं था जबकि माय नेम इज खान में मैं था। वैसे सलमान को बुरा नहीं फील करना चाहिए, इस साल वक्त ही कुछ ऐसा है। अब दबंग की जगह माय नेम इज खान को पॉपुलर अवार्ड मिलना है, बिल्कुल ऐसी बात हो गई कि जैसे सौरव गांगुली को आईपीएल में किसी ने नहीं खरीदा और राहुल द्रविड़ 3 करोड़ में बिक गए। आई डोंट नो वेयर लॉजिक इज गॉन। ऑल्सो नोट, दोनों घपलों में एसआरके का नाम कॉमन है। बट हैव यू नोटिस हाउ मेनी अवार्ड फंक्शन इवेंट्स आर लाइंड अप बैक टू बैक? गिन लीजिए, स्टार स्क्रीन अवार्ड, स्टार गोल्ड सबसे पॉपुलर कौन अवार्ड, फिल्मफेयर अप्सरा, देन देर इज आईफा फॉलोड बाय जीफा, देन देर इज हीरो होंडा, सबका बाप नेशनल अवार्ड। पर इनमें से ऑथेंटिक, नॉन बायस्ड और नॉन मनी माइंडेड अवार्ड्स कितने हैं? और क्या हमारे देश को इतने सारे फेक अवार्ड्स की जरूरत है? आइए जनता से जानते हैं बूथनाथ में। आपको पता है बॉलीवुड में 8 अवार्ड फंक्शन होते हैं, 8। अब हमको चूतिया समझे है क्या कि एक ही चीज 8 बार दोबारा दोबारा देखेंगे? वैसे तो इन अवार्ड फंक्शन का कोई फायदा नहीं है। हाँ एक फायदा है कि पता चल जाता है कि बुढ़े एक्टर में से कौन जिंदा है और कौन मर गया। वो देते हैं ना इन लोगों को एक अवार्ड, लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड, इससे पता चलता है। अबे रोज रोज बैंक अखबार पढ़ोगे तो ही तो पता चलेगा ना कि कौन जिंदा है कौन मर गया। अबे अवार्ड की क्या जरूरत है? ठीक है, मैं बॉलीवुड की पिक्चर और बॉलीवुड का अवार्ड्स बिल्कुल नहीं देखती हूँ। क्यों देखूं? कूपस बलगराज थे। मैं तो सिर्फ मराठी पिक्चर्स देखती हूँ और मराठी अवार्ड्स। जय महाराष्ट्र, जय मराठी चित्रपट। इस शनिवार मी मराठी चैनल में सुपर हिट मराठी पिक्चर दे धक्का देखिए। सांधकारी 6 वाजता, ठीक है? फक्त मी मराठी चैनल वर। ओके ओके, गुड बाय। अबे चूतियो, इंफॉर्मेशन तो न्यूज से भी मिल जाती है, तो फिर इतने घंटे बैठकर इतने सारे अवार्ड देखने की क्या जरूरत है? नो मैन, I'm not following Bollywood awards. He's not on Twitter. सारे बॉलीवुड अवार्ड नकली है, मुझे सिर्फ आईफा पसंद है। आपका अवार्ड चाहिए? ये वाला? हाँ, तो मैं एजेंट हूँ। SMS करिए 9896765413। हाँ, याद रखिएगा नंबर। फिल्मफेयर अवार्ड के लिए F4 दबाएं, स्टारस्क्रीन अवार्ड्स के लिए S2 दबाएं, और अगर आपको आईफा अवार्ड चाहिए तो I4 दबाएं, और अगर आपको नेशनल अवार्ड चाहिए तो N South। हाँ, क्योंकि ये अवार्ड्स साउथ इंडियन फिल्म्स के लिए फिक्स्ड है। याद रखिए, SMS करना ना भूलिएगा। अवार्ड। So moral of the story, no one gives a fuck about these awards. So if you are sane, then you will watch something sensible instead of wasting time watching fake and rigged awards. When I say sensible, I mean you watch Surya TV. The pure fun is in the sun. Stay fit, stay sane. Jai Hind. Home again, la da di da. I'll be gone far.
Because